afternoon students, welcome to Jai Ambe Group of School. Today I will just like to continue for chapter number 2, structure of atoms, solve example. Already we have discussed 9 problems. Now example number 10, that is solve examples, I would like to discuss with you. Now here the example is, what are frequencies and wavelength of photon emitted during a transition from n is equal to 5 to n is equal to 2 state in the hydrogen atom? This is the question. Frequency and wavelength we have to calculate, and it is just for hydrogen atom, and whose transition is this atom's transition is from n is equal to 5 to n is equal to 2, means from higher energy level to lower energy level, from fifth state to second state. What are its frequency and wavelength we have to calculate. Already we have the equation that here we just take initial state, that is ni is equal to 5 and nf is 2. Now this is the transitions, and it just gives rise spectral line in the visible region of Balmer series. This is for Balmer series, and for we know that one values for that one final is that 2. So it is in visible region of Balmer series, and we have equation for energy, that is delta E, change in energy. What is the transition in energy? Delta E is equal to, that we have equation, it is minus, just it is just having, sorry, 2.18 into 10 raised to minus 18 into 1 upon ni square minus nf square, that is whole bracket square there, we have one. I'm sorry, I have just written here, not the whole square. Here is the square. In this way, we can just put the values 2.18 into 10 raised to minus 18. In the bracket, here ni value is the 5 square minus 1 upon 2 square. We know that this one, 1 upon 25 minus 1 upon 4. So 4 minus 25, that is minus 21. And here is the product, that is the 100. So we just multiply this and we get minus 5.58 into 10 raised to minus 19. And this negative sign, whatever that we get, it shows that this energy is the emission energy. Naturally, from higher energy level to lower energy level, when there is a transition of that one electrons, we know that there is always emission of the energy, right? And so this negative sign is here. Now we have to calculate frequency and wavelength. First we know delta E, we can easily calculate frequency and wavelength because we have equation delta E is equal to h nu, and this nu is the frequency. So we just take nu here and delta E upon h, this is the delta E value, and h value we have to put it, Planck's constant, and we got the answer that nu is 6.91 into 10 raised to 14 hertz. Per second, it is hertz. Here this joule cut, and per second is coming, and per second means hertz. This is the frequency. Now from frequency, we can calculate the wavelength. Wavelength is equal to C upon, that is frequency. C is the speed of the light, 3 into 10 raised to 8 meter per second. And here frequency already we have calculated, 6.91 10 raised to 40 per second. So we know that one, second cut, whatever that. And we get here the calculations, 434 nanometer. If we have to calculate this example, frequency or wavelength calculation for transition, for hydrogen atom, from n is equal to 5 to n is equal to 2. इस ट्रांजिशन से हमें सबसे पहले कौन सी सीरीज है उसको देखना पड़ेगा. n रेस टू n इज इक्वल टू 5 टू n इज इक्वल टू 2, मतलब ग्राउंड स्टेट में 2 दिया है, तो ये बार्मर सीरीज आएगी हमारे विजिबल रीजन में. और हमारे पास इक्वेशन है डेल्टा e का 2.88 - 18 जूल, ब्रैकेट में 1 अपॉन दैट इज 5 स्क्वायर माइनस 1 अपॉन 2 स्क्वायर. बस उस हिसाब से हमने कैलकुलेशन कर दिया, यहाँ पे 1/25 माइनस 1/4 क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किया, 4 - 25 दैट इज -21/100 इनटू 2.18 10 रेस टू व्हाटएवर दैट वन वी गेट 10 रेस टू -18,
एंड इन दिस वे द कैलकुलेशन व्हाट एवर द वैल्यू, हमें जो वैल्यू मिली उसमें साइन माइनस आ रहा था, इसका मतलब हायर एनर्जी लेवल से जब लोअर एनर्जी लेवल में ट्रांजिशन होता है तो एनर्जी लॉस होती है और इसीलिए साइन आपका माइनस आया और ये इग्निशन एनर्जी है। डेल्टा ई मिलने के बाद हमें इसी इक्वेशन में वैल्यू डालनी है, डेल्टा ई इज इक्वल टू एच न्यू और इस पर से हमें न्यू का मिल जाएगा फ्रीक्वेंसी वैल्यू, म्यू इज इक्वल टू डेल्टा ई अपॉन एच जो वैल्यू इस पर जाएगी। इसी तरह से लैम्डा भी मिलेगा, लैम्डा इज इक्वल टू सी अपॉन न्यू और हमें लैम्डा इस तरह से। अब दूसरे एग्जाम की तरफ चलते हैं 2.11। कैलकुलेट द एनर्जी एसोसिएटेड विद द फर्स्ट ऑर्बिट ऑफ द हेलियम प्लस वन एंड व्हाट इज द रेडियस ऑफ दिस ऑर्बिट आल्सो। इस क्वेश्चन में बोला है कि हमें एनर्जी जो हेलियम के फर्स्ट ऑर्बिट से एसोसिएटेड है उसकी एनर्जी निकालनी, मतलब E1 निकालना है, लेकिन हेलियम भी नहीं दिया या हेलियम प्लस वन दिया है मतलब एक इलेक्ट्रॉन लॉस हुआ है, हेलियम का एटॉमिक नंबर 2 है उसमें से एक इलेक्ट्रॉन लॉस हो जाए मतलब हेलियम प्लस 1 में एक इलेक्ट्रॉन बचेगा। व्हाट इज द रेडियस, उसकी रेडियस भी हमें निकालनी है। तो सबसे पहले हमें एनर्जी का इक्वेशन लिखेंगे, द एनर्जी विच इज जस्ट एसोसिएटेड फॉर दैट वन इलेक्ट्रॉन के लिए, जैसे हमारे पास इक्वेशन है -2.18 × −18 जेड स्क्वायर बाय एन स्क्वायर, जहां पे जेड एटॉमिक नंबर है, एन हमारा जिस तरह की ऑर्बिट है उस हिसाब से, या हीलियम प्लस वन के लिए जहां पे हीलियम का एटॉमिक नंबर 2 है और जब ये इलेक्ट्रॉन 1 लॉस कर देगा यहाँ पे प्लस वन वन इलेक्ट्रॉन लॉस, तो आपके यहाँ पे एक ही प्रोटॉन बचता है इसलिए एक ही इलेक्ट्रॉन बस, दो प्रोटॉन बचते हैं इसमें और हमारे एक ही इलेक्ट्रॉन बचता है, इस हिसाब से इसका साइन प्लस वन हो गया। सो दे हैव ओनली यू फाइंड दैट देयर आर जस्ट वन इलेक्ट्रॉन्स, तो यहाँ पे इनकी वैल्यू 1 आएगी और एटॉमिक नंबर 2 है तो इसमें इसकी वैल्यू डालो एंड सो −2.18 × −18 इंटू 2² अपॉन 1² वी विल गेट वट एवर द कैलकुलेशन −8.72 × −18। दिस इज द E1 एनर्जी ऑफ द फर्स्ट ऑर्बिट, उसी ऑर्बिट से रिलेटेड हमें रेडियस भी निकालनी है। तो रेडियस ऑफ दिस ऑर्बिट इज गिवन बाय इक्वेशन है उसके लिए Rn इज इक्वल टू 0.0529 nm/z इंटू एन स्क्वायर, जहां पर एन कौन सी ऑर्बिट है, नंबर 1 ऑर्बिट है, एन की वैल्यू 1 आएगी, जेड की वैल्यू 2 आएगी और इस हिसाब से कैलकुलेशन से हमें मिलेगा 0.02645 nm। इस तरह से 2 एग्जाम्पल यहाँ पे हमने डिस्कस कर लिए। इस एग्जाम्पल के हमें हेलियम प्लस 1 की फर्स्ट ऑर्बिट से रिलेटेड एनर्जी निकालनी है, इसका पहले जनरल इक्वेशन लिखेंगे उसके बाद उसकी वैल्यूज डाल के जहां पे जेड की वैल्यू 2 आएगी एटॉमिक नंबर हेलियम का 2 है और फर्स्ट ऑर्बिट है इसके 1, इस हिसाब से एनर्जी निकाली, उसी से रिलेटेड हमारा रेडियस के लिए इक्वेशन है Rn इज इक्वल टू 0.0529 × n² / z और उसमें वैल्यू। द नेक्स्ट एग्जाम्पल इज 2.12। वॉट विल बी द वेवलेंथ ऑफ द बॉल ऑफ मास 0.1 kg moving with the velocity of 10 m/s. Here the question is, what will be the wavelength of ball whose mass is 0.1 kg and it is moving with the velocity 10 m/s? We have to calculate wavelength of the ball and its mass is given 0.1 kg and its velocity is given. So according to de Broglie equations, we have lambda is equal to h upon mv. And we have to calculate the wavelength. So we have lambda is wavelength h upon mv, where h is the Planck constant, m is the mass already given 0.1 kg, v is the velocity given 10 m/s. So only put the values. Here one thing we have to remember,
The Planck's constant 6.6, 26 10 to minus 34 joule second is here, and here 1 joule is equal to 1 kg meter square per second square. This conversion you have to put it here instead of joule, upon 0.1 kg into 10 meter per second, and whatever the calculations we get, 6.6, 26, 10 to minus 34 meter. This is the wavelength of the ball whose mass is 0.1 kg and having velocity 10 meter per second. So this is one you have to be remember. तो इस तरह से यहाँ पे आपको एक बॉल दिया है जिसका मास 0.1 केजी है, उसकी वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकंड, इस वेलोसिटी से बॉल मूव हो रहा है तो उसकी वेवलेंथ कितनी हो सकती है, हमें यहाँ पे वेवलेंथ निकालनी है बॉल की जिसका मास 0.1 केजी है और उसकी मूविंग वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकंड. सिंपल है, डी बोर्गन इक्वेशन लेना है, लैम्डा इज इक्वल टू एच अपॉन एमवी, जहां पे h की और mv की वैल्यू डाल दो. यहाँ पे प्लैंक्स कांस्टेंट 6.6 26 10 टू माइनस 34 जूल सेकंड, तो जूल के लिए 1 जूल जो होता है वो होता है केजी मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर. तो यहाँ पे जूल के लिए आप यूनिट केजी मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर यूज करेंगे. तो यहां से आप देख सकते हैं कि इधर आपका जो मीटर है एक मीटर कैंसिल होगा, पर सेकंड इधर है सेकंड कैंसिल हो जाएगा, एंड हियर यू फाइंड दैट हियर केजी एंड केजी जो है वो भी कैंसिल हो गए, सिग मिलेगा आपको मीटर. कैलकुलेशन से आ जाता है. नेक्स्ट प्रॉब्लम इज हियर, द मास ऑफ एन इलेक्ट्रॉन इज गिवन 9.1 10 टू माइनस 31 केजी, एंड इफ इट्स काइनेटिक एनर्जी इज 3 इंटू 10 टू माइनस 25 जूल, कैलकुलेट इट्स वेवलेंथ. प्रॉब्लम बहुत सिंपल है, हमें इलेक्ट्रॉन ने दिया है जिसका मास हमें पता है 9.11 10 टू माइनस 31 केजी है, और जिसकी काइनेटिक एनर्जी 3 इंटू 10 टू माइनस 25 जूल दी है. तो हमें कैलकुलेट करनी है उसकी वेवलेंथ. जो चीजें दी है उससे हम इसका इक्वेशन लिख सकते हैं, मास है काइनेटिक एनर्जी है, तो हमारे पास काइनेटिक एनर्जी बराबर है 1/2 mv². बस हमें यहाँ पे जो चीज कैलकुलेट करनी है उसका इक्वेशन हमें लेके आना है. हमें यहाँ पे सबसे पहले वेवलेंथ के लिए जो हमारा डी बोर्गन इक्वेशन के हिसाब से हमारा है कि लैम्डा इज इक्वल टू एच अपॉन एम वी. एच तो हमें पता है, मास भी पता है, लेकिन वेलोसिटी नहीं पता है, इसीलिए वेलोसिटी निकालने के लिए सबसे पहले हमें इक्वेशन यूज करना पड़ेगा. काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू 1/2 mv², इसका पूरा कन्वर्जन आप बीत में लेके आओ, 2 will transfer here, so 2 into kinetic energy upon n, and we want only v, so take the square root of this, now put the value of 2 into kinetic energy and that of the mass, and this calculation you can do, first do all the multiplication and then take the square root, we will get this value, 10 to minus 25 and 10 to minus 34, it will go upside, and you will find that here is 10 to minus plus 9. 10 to 9 है, and we have to take even number, so 10 to आप 4 का 8 कर दो, जो बाहर आके 10 to 4 होगा, you just take the power or the even number, so that when it come out, it will be have value. इस तरह से यहाँ पे 10 to 8 करने के बाद हम जो आएगा वो 10 to 4 आएगा, और इस तरह से हमें जो चीज मिलती है 812 मीटर पर सेकंड. वेलोसिटी मिल गई, then we just simply lambda is equal to h upon mv, put the value of Planck's constant 6.6 26 10 to 34 kg meter square per second square upon mass 9.11 10 to 31 kg into velocity 812 meter per second. Now you all do these calculations, you simply know this is 31, it goes up minus 10 to 33, and you find that here is simply you have to take whatever the calculations is here you simply nanometer is here, and you find this one calculation you can do, and simple way here is a 25 is here, they have given that one, okay, and this calculation will give the values this 896.79. now the next one problem is here.
इस तरह से यहाँ पे आपको सिर्फ वेवलेंथ निकालनी है, तो आप h अपॉन mv का ले सकते हो, मास इनटू वेलोसिटी, और इस हिसाब से आपको ये चीज यहाँ पे मिल जाएगी। बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके बाद आपका जो आता है दैट इज कैलकुलेट द मास ऑफ प्रोटॉन विथ द वेवलेंथ 3.6 एंगस्ट्रॉम, ये हमें निकालना है। यहाँ पे लैम्डा जो दिया है 3.6 है, उस एंगस्ट्रॉम उसका कन्वर्जन मीटर में कर लो, 1 एंगस्ट्रॉम इज इक्वल टू 10^-10 मीटर है, कर दिया। और यहाँ पे जो मास प्रोटॉन का निकालना है, प्रोटॉन्स दीज आर द पार्टिकल्स ऑफ द लाइट, सो व्हाटएवर द वेलोसिटी ऑफ प्रोटॉन इट इज द वेलोसिटी ऑफ लाइट, सो यू टेक लैम्डा इज इक्वल टू h अपॉन mv। हियर वी वांट टू कैलकुलेट मास, सो आई टेक m हियर एंड लैम्डा बिलो, सो m इज इक्वल टू h अपॉन लैम्डा v। नाउ पुट द वैल्यू, m इज इक्वल टू प्लैंक्स कांस्टेंट 6.626 × 10^-34 अपॉन व्हाटएवर द वैल्यू ऑफ, यू नो दैट हियर द लैम्डा इज 3.6 × 10^-10 इनटू वेलोसिटी ऑफ द लाइट इज 3 × 10^8 मीटर पर सेकंड, हियर जूल वी कैन कन्वर्ट जस्ट टेक इट kg मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर। So we know that this meter square is here, here meter and meter, this meter will cut and second also goes, only kg will be remain and the whole calculation you 6.135 × 10^29. Next, a microscope is here and using a suitable protons is employed to locate an electron in an atom. एक माइक्रोस्कोप लिया है, जिस माइक्रोस्कोप का एक सुटेबल प्रोटॉन की मदद से हमें एक इलेक्ट्रॉन की पोजीशन को लोकेट करना है एक एटम में, तो विद इन एन डिस्टेंस ऑफ 0.1 एंगस्ट्रॉम, एक डिस्टेंस दिया उन्होंने 0.1 एंगस्ट्रॉम का, और उस माइक्रोस्कोप की सहायता से जिसमें एक सुटेबल तरीके से प्रोटॉन्स जो बम्बार्ड करने वाले हैं उसकी पोजिशन इलेक्ट्रॉन की देखने के लिए, जिसका डिस्टेंस 0.1 एंगस्ट्रॉम है, उस डिस्टेंस में हमने माइक्रोस्कोप को एडजस्ट किया है जिससे हमें उस इलेक्ट्रॉन की पोजीशन जो है उसकी लोकेट हो जाए। तो व्हाट इज द अनसर्टेनिटी मेजरमेंट इन द वेलोसिटी, तो हमारे अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के हिसाब से डेल्टा एक्स इंटू डेल्टा पी इज इक्वल टू एच अपॉन 4π एंड डेल्टा एक्स, व्हाट इज डेल्टा पी, दिस इज अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम, वी नो दैट मोमेंटम इज इक्वल टू मास इंटू वेलोसिटी, सो मास विल बी कॉन्स्टेंट, देयर इज नो चेंज इन मास, so we take delta p is equal to m into delta v, so I just take delta v here, uncertainty velocity here, this both terms will go this side, h upon 4π m into delta x, put the value of Planck's constant here again 4 × 3.14 π, and mass they have given that one, the mass they have mentioned that it is the mass is they have given 9.1 × 10^31 and they have given the delta x 0.1, that is the positions 0.1 × 10^2 angstrom, so −10, and this all calculation will give delta v 5.79 × 10^6 meter per second. You find that here it is the microscopic you are using the protons, here we find this uncertainty value is very large, so much large value. So here the uncertainty principle prove that it is impossible to find out the position and velocity of the microscopic particles. Here the value large shows this one. The next problem is 2.60. A golf ball has mass of 40 gram and speed 45 meter per second. If the speed can be measured within the accuracy of 2%, calculate the uncertainty in position. यहाँ पे एक golf ball दिया है, इसका mass है 40 gram और उसका speed है 45 meter per second. उसका speed जो है, the अगर speed measure with accuracy 2% जितनी उसमें एक्यूरेसी है, तो उसका हमें अनसर्टेनिटी पोजीशन निकालना है। तो व्हाट यू हैव टू टेक अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के हिसाब से, यहाँ पे उन्होंने एक्यूरेसी जो परसेंटेज दिए 2% दिए फॉर द यू कैन से दैट फॉर स्पीड,
स्पीड के लिए एक्यूरेसी 2% की ही दी है, तो हम उस हिसाब से देख लेते हैं. 45 मीटर पर सेकंड दिया है, उसका 2% निकालो मीन 0.9 मीटर पर सेकंड, इतनी आपको अनसर्टेनिटी इन प्रिंस स्पीड मिलेगा, दैट इज डेल्टा वी मिलेगा. सिर्फ एक्यूरेसी 2% का ही दिया है उन्होंने, मीन्स हियर इज अनसर्टेनिटी इन स्पीड, दैट इज डेल्टा वी, दैट इज 45 का 2% निकालेंगे एंड दैट इज ओनली 0.9 मीटर पर सेकंड, दैट इज द वैल्यू ऑफ डेल्टा वी. वी हैव अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, डेल्टा एक्स इंटू डेल्टा वी इज इक्वल टू एच अपॉन 4 पाई एम. वी कैन टेक इट हियर, वी जस्ट टेक एम इंटू डेल्टा वी, दिस इज द अनसर्टेनिटी मोमेंटम. नाउ डेल्टा एक्स इज इक्वल टू एच अपॉन 4 पाई एम इंटू डेल्टा वी. Put the value of Planck's constant 6.626 10 to 34 joule second. Similarly, 4 pi value 3.14 and m mass they are given 40 gram. So convert this mass into this is the mass they have given in that is in gram and that mass is a 40 gram. So you convert this in kg, not this one kg. This is not gram into kg. You convert this one in kg. That is 40 into 10 to minus 3 kg. And whatever the delta V, 0.9 meter per second. Here, again, this joule, we know that 1 joule is equal to 1 kg meter second is per second square. So, instead of joule, you take kg and this one. So, this kg above and below, this will cut out. Meter square is here, so you just take 1 meter is here, 1 meter cut down and second are here. So once you just find that here second and second are cut out, only meter will be remaining and the calculation 1.46 10 to 33. In this way, we find the uncertainty in position, that is delta x. Now you just see the value, it is very, very small, it is negligible value. Because this is the macroscopic particle, macroscopic particle, ball is here. So for macroscopic particle, we find these uncertainty principles. Its value have no meanings. यहाँ पे जिसने एक example में देखा गुल बॉल का, जिसका mass 40 ग्राम था, उसका speed दिया था और uncertainty जो थी, उसमें 2% इतनी accuracy उसकी speed की थी. तो उस हिसाब से हमने उसका अनसर्टेनिटी स्पीड निकाल लिया, जो आया 2% है, मतलब 0.9 मीटर पर सेकंड आता है. अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल अप्लाई किया, डेल्टा एक्स इंटू डेल्टा वी इज इक्वल टू एच अपॉन 4 पाई एम. आपने यहाँ पे एच की वैल्यू डाली, प्लैंक्स कॉन्स्टेंट 10 to 6.6 26 10 to 34 जूल सेकंड अपॉन 4 पाई का वैल्यू 3.14, एम का वैल्यू मास आपका ग्राम में दिया है, इसको कन्वर्शन केजी में करने के लिए 10 to -3 केजी और डेल्टा भी कैलकुलेशन से आपको पता चल गया. फिर से यहाँ पे जूल था, तो 1 जूल के बराबर 1 केजी मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर लेना पड़ेगा, फिर हमारा यहाँ पे मीटर आता है. नेक्स्ट प्रॉब्लम इज 2.17. व्हाट इज द टोटल नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स एसोसिएटेड विद प्रिंसिपल क्वांटम नंबर एन इज इक्वल टू 3. यहाँ पे आपको टोटल नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स लेने हैं, निकालने हैं, जिसमें हमें प्रिंसिपल क्वांटम नंबर n इज इक्वल टू 3 दिया है. तो n इज इक्वल टू 3 के बराबर आप देखो कि यहाँ पे पॉसिबल वैल्यू l की आती है, आपको बताई है 0, 1, 2 इतनी आती है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से. तो इस हिसाब से n बराबर 3 होता है जब l की वैल्यू 0 होती है. l 0 मीन्स s ऑर्बिटल होता है, तो 3s. n इज इक्वल टू 3 हो, l इज इक्वल टू 1, सो वी हैव 3p एंड बिकॉज l इज इक्वल टू 1 इज 3 p ऑर्बिटल. एंड हियर अगेन वी हैव टू जस्ट टेक दैट फॉर दिस क्वांटम देयर इज अ मैग्नेटिक क्वांटम नंबर -1, 0, +1 एंड फॉर n इज इक्वल टू 3, l इज इक्वल टू 2, हियर इज अ d ऑर्बिटल्स एंड अगेन वी हैव 5 मैग्नेटिक क्वांटम नंबर्स, यू नो दैट वन, 2l+1. We have the quantum, this magnetic quantum number -2, -1, 0, +1, +2. जिसे हमारे पास अगर आता है तो 2l+1 इतने हमारे मैग्नेट
मैग्नेटिक क्वांटम नंबर आएंगे। जैसे यहाँ पे 1 है तो इसकी 3 वैल्यू आनी चाहिए 1, 2, 3। यहाँ पे 10 की वैल्यू 2 है तो उस हिसाब से 5 क्वांटम मैग्नेटिक क्वांटम नंबर आने चाहिए। तो इस तरह से टोटल ऑर्बिटल्स आपके देख लो, यहाँ पे एक ऑर्बिटल है, यहाँ पे इसका 3 है एंड हियर आर द 5। सो 1 + 3 + 5 = 9 ऑर्बिटल्स आएंगे। या दूसरा फॉर्मूला है हमारे पास, टोटल नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स आर इज इक्वल टू एन स्क्वायर, 3 का स्क्वायर 9 है। अब हमें एसपीडी रोटेशन का यूज करके हमें निकालने हैं कि कौन सा भाई ऑर्बिटल हो सकता है। जैसे पहले एन इज इक्वल टू 2, एल इज इक्वल टू 1 दिया है। सो फॉर एन इज इक्वल टू 2, एल इज इक्वल टू 1, वी नो दैट इज एस पी ऑर्बिटल। सो 2 इज हियर, दिस 1 इज प्रिंसिपल क्वांटम नंबर एंड दिस इज योर ऑर्बिटल क्वांटम नंबर पी। नेक्स्ट n is equal to 4, so this one is 4. L is 0 means s orbital आएगा, so 4s आएगा. Again n is equal to 5 and l is equal to 3. 0s, 1p, 2d and 3 is that f. So I just take 5 into f orbital. Here n is equal to 3 and l is equal to 2. 0 is s, 1 is p, 2 is the d, so 3d. So I take this 3 orbital. It's very simple. Once you know what is the principal quantum number, the front size, this front number always are the principal quantum number. And after that, we know that when l is equal to 0, it is s. When l is equal to 1, it is p. When l is equal to 2, it is d. And when l is equal to p, it is f. After that, l, now we are just to be studying. Also, all examples we have finished. Now, the problems from exercise: calculate the number of electrons which will be wound together 1 gram, and calculate the mass and charge of 1 mole of electrons. एग्जाम्पल दिया है आपके एक्सरसाइज चैप्टर नंबर 2 में पहला वाला, कि कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आपको आएंगे अगर उसका वजन 1 ग्राम है। 1 ग्राम वेट वाले जो भी आपका दिया है उसका वेट अगर है तो उसमें कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे। सेकंड चीज है, आपको मास निकालना है और चार्ज निकालना है 1 मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का। 1 मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज इक्वल टू, यू नो दैट, 6.022 × 10²³ इलेक्ट्रॉन्स। दीज आर एवोगाड्रोस नंबर, आपको इस हिसाब से उसका कैलकुलेशन दिखाना है। तो यहाँ पे 9.11 × 10²³ केजी जो है ये वेट है एक इलेक्ट्रॉन का, 1 इलेक्ट्रॉन का। तो आपका वेट दिया है 1 ग्राम, मतलब आप देख लो 1 ग्राम इज इक्वल टू 1 × 10²³ केजी में कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। इतने वेट में एक इलेक्ट्रॉन आता है तो कितने केजी में, मतलब 10⁻³ तो 10⁻³ केजी में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे। यू नो दैट वन क्रॉस वन यू गेट अपवर्ड, दिस वन डाउन एंड वी विल गेट दिस मच इलेक्ट्रॉन्स। नेक्स्ट मास और चार्ज निकालना है 1 मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर। 1 मोल मास ऑफ 1 मोल इज गिवन, दैट 1 इलेक्ट्रॉन इज गिवन 9.11 × 10⁻³। And 1 mole, we know that Avogadro's numbers are there. So multiply this Avogadro's number with that mass of 1 electron. We will get the mass of 1 mole of electron. And this is 5.48 × 10⁻⁷ kg. 1 mole means Avogadro's number. And that you multiply by the mass of 1 electron. Now charge we have known. Charge on 1 electron is 1.602 × 10⁻¹⁹ coulomb. So 1 mole means we know that Avogadro's number, and this Avogadro's number multiply by charge on 1 electron, and we will get 9.65 × 10⁴ coulomb. These are the very easy problem. Problem number 2, calculate the total number of electrons present in 1 mole of methane and find the total number and total mass of neutrons in 7 mg of carbon 14. They have mentioned the mass of neutron also.
1.675 × 10⁻³ kg. Next, find the total number and total mass of protons in 34 mg of ammonia at STP. One by one we will see that what is that one. हमें यहाँ पर total number of electrons निकालने हैं in 1 mole of methane. 1 mole of methane में हमें निकालने हैं कि कितने total number of electrons आए हैं. One by one part हम शुरू करते हैं पहले. 1 mole of methane. Methane means the formula of methane is CH4. Right? तो इसमें electrons जो होंगे carbon के 6 और hydrogen 4 है तो 4. तो total number of electrons methane में आएंगे एक molecule में 10. 10 electrons आएंगे one molecule of methane लेते हो. 1 mole means Avogadro's number 6.022 × 10³ molecules methane के 1 mole quantity आएगी. अगर एक मोल एक मॉलिक्यूल में 10 है तो इतने सारे मॉलिक्यूल्स में यू जस्ट सिंपली मल्टीप्लाई बाय 10 यू विल गेट 6.022 × 10³ इतने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे. एक मॉलिक्यूल में 10 इलेक्ट्रॉन्स तो दिस एवोगाड्रोस नंबर मीन्स 1 mole मीथेन के मॉलिक्यूल में इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स. दैट वी हैव टू कैलकुलेट टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन 1 mole. सेकेंड पार्ट है फाइंड टोटल नंबर्स एंड टोटल मास ऑफ न्यूट्रॉन इन 7 mg. सेकेंड पार्ट आपको नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स निकालने हैं और जितने भी टोटल नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स आएंगे 7 mg में उनका हमें मास भी निकालना है. तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा और वो है कार्बन 14 जो है जिसका एटॉमिक नंबर है आइसोटोप से कार्बन का जिसका एटॉमिक नंबर 14 है तो 1 mole कार्बन जो आता है 1 mole मीन्स एवोगाड्रोस नंबर और 6.022 × 10³ एटम्स ऑफ कार्बन आएंगे तो 1 mole आएगा. अगर एक जो कार्बन आता है उसमें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स आएंगे दिस इज द एटॉमिक मास माइनस इट्स योर एटॉमिक नंबर 14 − 6 दिस इज 8 न्यूट्रॉन आएंगे. एक कार्बन 14 में 8 न्यूट्रॉन आते हैं तो 1 mole में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स इन 1 mole में कितने आएंगे. पहले 1 कार्बन 14 में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स 8 आते हैं 1 mole मीन्स एवोगाड्रोस नंबर आएंगे और उस एवोगाड्रोस नंबर में दिस एवोगाड्रोस फैक्टर मल्टीप्लाई 8. और एक चीज यहाँ पे हमें वेट के बारे में भी देखना है. अगर 1 mole आप कार्बन 14 लेते हो तो इसका वेट होता है 14 ग्राम. 14 ग्राम है एटॉमिक वेट 14 है. इस ग्राम का कन्वर्शन मिलीग्राम में कन्वर्ट किया तो 14,000 mg इज इक्वल टू यू से दैट 1 mole ऑफ कार्बन 14 इज इक्वल टू 6.022 × 10³ मल्टीप्लाई 8 न्यूट्रॉन्स. इतने न्यूट्रॉन्स आएंगे तो आपके 7 mg में कितने. सिंपल है 1400 का 1000 का बताया चला होगा 1 mole मीन्स यर 14 आपका ग्राम है 14,000 इज इक्वल टू 1 mole मीन्स एवोगाड्रोस नंबर इंटू 8. सो 7 mg इज इक्वल टू हाउ मेनी. 7 विल गो अप एंड 14,000 विल गो डाउन. सो 7 × 8 × 14,000 वी विल गेट दिस मास न्यूट्रॉन्स. दिस आर 1 moles ऑफ कार्बन 14 नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स. 1 न्यूट्रॉन हैज वेट दे आर 1.675 × 10⁻²⁷ kg. सो दिस मस न्यूट्रॉन हैविंग वेट दिस 1 न्यूट्रॉन हैविंग द वेट 1.675 × 10⁻²⁷ kg. सो द मास ऑफ 2.408 × 10⁻²⁰ न्यूट्रॉन्स इज इक्वल टू दिस आर द नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स मल्टीप्लाई इट्स मास वी विल गेट द वैल्यू ऑफ दिस. इट इज सिंपली फर्स्ट यू अंडरस्टैंड जो आप कंसेप्ट है जो चीज है उसको समझो. कैलकुलेशन इज वेरी इजी आप कैलकुलेटर से आराम से कर सकते हैं. दैट नंबर इज नॉट इम्पोर्टेंट बट व्हाट वी वांट टू नो किस तरह से क्या करना है वो पहले उसको समझना पड़ेगा. 1 mole कंसेप्ट होता है एवोगाड्रोस नंबर्स जितने एवोगाड्रोस नंबर है दैट नंबर ऑफ एटम्स मॉलिक्यूल
मॉलिक्यूल साइंस व्हाट एवर दैट, उसको वन मोल बोलते हैं। इस हिसाब से एक मोल मतलब आपको पता ही है कि एक मोल मीन्स इसका एटॉमिक मास 14 ग्राम है, जिसको मिलीग्राम में कन्वर्ट किया इतने में अगर इतने न्यूट्रॉन्स आते हैं तो 7 मिलीग्राम में कितने, एक बार नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स मिल गया, एक न्यूट्रॉन का मास इतना है तो इतने सारे न्यूट्रॉन का मास सिंपल मल्टीप्लीकेशन करना है। Here the problem's third part is remaining, that how many total protons and mass in 34 milligram of ammonia at STP. Now in 1 mole of ammonia we know that there is 17 gram of ammonia, nitrogen 14 plus 3 that is 17 gram of milligram of ammonia, and we have to convert in milligram, so multiply by 1000, 17,000 milligram. One molecule of ammonia having 7 plus 3 that is 10 protons. So, one mole of ammonia having protons. In one molecule 10 protons. So, in one mole means 6.022 10 raised to 23. One molecules of ammonia will have 6.022 10 raised to 23 into 10 this much protons. So we have to just find out that what is the mass. पहले प्रोटॉन निकालने पड़ेंगे हमें। आपको पता है कि एक मोल जो होता है अमोनिया का वो होता है 17 ग्राम, और उसका कन्वर्शन मिलीग्राम करो तो 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे 17,000 मिलीग्राम। अगर एक मॉलिक्यूल आप अमोनिया लेते हो तो उसमें आपके 7 प्लस 3 10 प्रोटॉन होते हैं, तो एक मोल मतलब एवोगाड्रोस नंबर्स अमोनिया के आएंगे मॉलिक्यूल्स के उसके कितने प्रोटॉन्स आएंगे। तो सिंपल है, इस एक मॉलिक्यूल के मल्टीप्लाई करो आप जितने प्रोटॉन्स है 10 उसको मल्टीप्लाई एवोगाड्रोस नंबर से मिल करो, इतने प्रोटॉन्स आपको एक मोल अमोनिया में मिलेंगे। अब उसका मास कैलकुलेट करना है हमें, मास इन 34 मिलीग्राम में, तो एक मोल में 17,000 मिलीग्राम, 17,000 मिलीग्राम में इतने सारे प्रोटॉन्स है, 34 मिलीग्राम में कितने, सो 34 ऊपर 17,000 नीचे, एंड वी विल गेट 1.244 × 10²² प्रोटॉन्स आपको इतने मिलेंगे, इतने आपके 34 मिलीग्राम में प्रोटॉन्स आए। तो आपको उसका मास निकालना है, अगर एक प्रोटॉन का मास 1.672 × 10²² केजी है तो इतने सारे प्रोटॉन्स का मास कितना, वन प्रोटॉन के बराबर इतना मास है तो 1.2044 × 10²² प्रोटॉन बराबर कितना, तो सिंपल इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन करना है एंड वी विल गेट 2.01452 × 10²² केजी। सिंपल कैलकुलेशन है। अब आगे इसमें से बाकी जितने भी प्रॉब्लम एक्सरसाइज में है मोस्टली सिमिलर ही है, विद ऑल एग्जांपल्स सिर्फ उन्होंने वैल्यूज चेंज किए। इसमें से थोड़ा एक 51 नंबर का प्रॉब्लम है जो मुझे थोड़ा थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी और थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के लिए अलग लगा, इसलिए इसको मैंने एक्सप्लेन किया है। जस्ट सी दैट वन, कि वर्क फंक्शन दिया है फॉर द कैल्शियम एटम इज 1.9 इलेक्ट्रोवोल्ट, कैलकुलेट द थ्रेशोल्ड वेवलेंथ एंड थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ऑफ द रेडिएशन इफ इट इज रेडिएटेड विथ लैम्डा वेवलेंथ 500 नैनोमीटर्स, कैलकुलेट इट्स काइनेटिक एनर्जी एंड वेलोसिटी ऑफ द इजेक्टेड प्रोटॉन्स। तो हमें जो जो चीजें दी है यहाँ पे वर्क फंक्शन दिया है कैल्शियम के लिए वो है 1.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो हम यहाँ पे वर्क फंक्शन का फॉर्मूला लिखते हैं W0 इज इक्वल टू HC/λ0। तो यहाँ पे आपका जो भी आया क्योंकि W इज इक्वल टू एच न्यू आता है, न्यू के बराबर आप लोगे C/λ, तो यहाँ पे वर्क फंक्शन दिया है इसलिए 0 0 लिखा। तो यहाँ पे ए जो है λ0, दिस इज द थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, दिस λ0 इज थ्रेशोल्ड वेवलेंथ दैट वी हैव टू कैलकुलेट, एंड थ्रेशोल्ड वेवलेंथ का सिंपली आप उसमें कोई वैल्यू डाल दो प्लैंक कॉन्स्टेंट की विद द स्पीड ऑफ द लाइट एंड वर्क फंक्शन जो आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दिया है उस
इसका कन्वर्शन जूल में करने के लिए इस 1.9 to 1.602 × 10⁻¹⁹ से मल्टीप्लाई करो, इलेक्ट्रॉन वोल्ट का कन्वर्शन जूल में हो जाएगा। After that, we have to again, you know that this joule cuts and whatever that it will be just s, s also cut and only meter is remaining and that whole things will be converted into that nanometers, 653 nanometers. This is threshold wavelength. Now threshold frequency is equal to W zero work function upon h. So this is work. Again we convert it, electron volt into joule upon Planck's constants and we will get this is threshold frequency. उसके बाद आपको काइनेटिक एनर्जी बराबर है 1 h न्यू, यहाँ पे न्यू माइनस न्यू जीरो, आप h इसका कन्वर्शन आप करो, न्यू इज इक्वल टू सी अपॉन लैम्डा, सो सी कॉमन आएगा, h c 1 अपॉन लैम्डा माइनस 1 अपॉन लैम्डा जीरो, यू टेक क्रॉस लैम्डा जीरो माइनस लैम्डा इनटू लैम्डा अपॉन लैम्डा जीरो इनटू लैम्डा, यू पुट द वैल्यूज ऑफ प्लैंक्स कॉन्स्टेंट, स्पीड ऑफ द लाइट एंड दिस लैम्डा जीरो माइनस लैम्डा and whatever the calculation, this is the kinetic energy we will get. Kinetic energy is equal to 1/2 mv², velocity we calculate karni hai, to 2 is side leke aao, to kinetic energy upon mass karo, aur iska square root nikalo, velocity nikalni hai, usme 2